الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تؤسر وتمن بالخير تو آئیے آج ہم دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها کا درس نمبر 18 پڑھنے جا رہے ہیں. پہلے اس کی حوار پڑھتے ہیں. بعد صلاة العصر, نماز عصر کے بعد, المدرس اور طلبہ, ان دونوں کے درمیان ایک گفت و شنید ہے. المدرس, کیف امسیتم یا اخوان, آپ نے شام کس حالت میں کیا, یعنی بھائیو آپ نے کس شام کس حالت میں کی. اگر آپ کو یاد ہوگا تو پچھلے لیسن یعنی لیسن نمبر 17 کا پہلا سینٹینس بالکل یہی تھا, صرف وہاں فیل تھا, کیف اصبحتم یا اخوان. اصبحتم, اصبح مینس آپ نے کس حالت میں صبح کی, امسا مینس آپ نے کس حالت میں شام کی. الطلبہ, بچے جواب دے رہے ہیں, امسینا بخیرن, ہم نے شام بہت اچھے اس میں حالت میں کی, الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. المدرس, لما اخرجت السبورت یا اسامہ, اسامہ آپ نے سبورہ یعنی بورڈ کو کیوں نکالا, کیوں باہر نکالا. اخرج, اخرج یخرج اخراج, نکالنا, باہر نکالنا, آپ نے اس کو باہر کیوں نکالا. ادخلھا, اس کو اندر لاؤ, بسرعت, جلدی سے, یعنی اندر کرو اس کو, داخلا مینس داخل ہو جاؤ, ادخلا مینس داخل کرو, بسرعت, جلدی سے. اسامہ جواب دے رہا ہے, اخرجتھا, میں نے اس کو نکالا, لانظفھا, تاکہ میں اس کو صاف کروں. میں نے اس کو نکالا, یعنی ہاں کس کو, سبورہ کی طرف, میں نے اس کو نکالا, لانظفھا, تاکہ میں اس کو صاف کروں. سادخلھا, میں اس کو واپس داخل کروں گا, یعنی کمرے میں واپس لاؤں گا, بعد تنظیفھا, اس کی صفائی کے بعد, یعنی اس کو صاف کرنے کے بعد, بعد تنظیفھا. یہ دیکھیں, اخرج تو یہ فعل ماضی ہے, ہاں, لانظفھا یہ بھی فعل ماضی ہے, لانظفھا یہ فعل مضارع ہے. اخرجت اور لانظفھا دونوں جو ہے باب ثلاثی مزید فیہی کے, ایک تو پہلا تو باب افعال سے ہے اور یہ دوسرا جو ہے انظفو یہ باب تفعیل سے ہے. یہاں ہے سادخلو, اخرج, یخرجو, ادخل, یدخلو, تو یہ بھی ادخل ادخال یہ بھی باب افعال سے ہے. بعد تنظیف, نظف ينظف, تنظیف, تنظیف یہ باب تفعیل سے ہیں. یہ دیکھیں آپ پچھلے یعنی لیسن سے باب افعال اور باب تفعیل پڑھتے آئے ہیں, اب یہاں بھی ان کے بارے میں کچھ اور قواعد آپ کو پڑھنے ہیں, تو وہ آپ انشاءاللہ آگے تمرینات میں سیکھیں گے, لیکن یہاں ذرا خیال کیجیے اس کا, تھوڑا سا ان کو بھی دھیان میں رکھیے تاکہ معنی واضح ہو جائے. المدرس, ایھا الاخوہ, بھائیو, اہنئکم, زبردست شاندار کامیابی پر, فیل امتحان, النصفی, یعنی مڈ ٹرم یا بین ول ایگزامینیشن میں آپ نے جو شاندار کامیابی حاصل کی ہے, میں اس پہ آپ کو کیا دے رہا ہوں, ایک مطلب مبارکباد دے رہا ہوں. واللہ, خدا کی قسم, لقد فرحت كثير, میں بہت خوش ہو گیا, بهذه النتیجه, اس نتیجے سے یعنی اس رزلٹ سے, التي بلغت نسبتها, جس کی نسبت پہنچ گئی کہاں تک, 97 یعنی 97 بالمئة, یعنی بلغت نسبتها 97 بالمئة, یعنی 97%, وقاشا, فرحك الله دائما, فرحك الله دائما يا استاذ, اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے سر یا استاذ, اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. یدخلو اسامہ السبورۃ, اسی اسنا میں اسامہ جو ہے بورڈ کو واپس اندر لا رہا ہے. المدرس, انی, بے شک میں, جولتو, میں گوما ہوں, بہت گوما ہوں, جالا یجول مینس گھومنا, ہاں آپ کہیں گے جلتو فی ہذہ الحدیقہ, میں اس باغ میں جو ہے گارڈن میں میں گھوما ہوں وغیرہ, لیکن جب بولتے مینس میں نے بہت جو ہے کیا کیا ہے,
बहुत सीर ये किया है, मैं बहुत गुमा हूँ। फी मशारिक अल अर्ज व मगारिबिहा, मशारिक और मगारिब अर्ज यानी जमीन के अतराफ व अकनाफ में मैं गया हूँ। व दर्रस्तु फी बिलादिन कसीरा, दर्रस्तु और मैंने पढ़ाया है, फी बिलादिन कसीरा इन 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 डिफरेंट प्लेसेस इन डिफरेंट कंट्रीज। वलम अरा और मैंने नहीं देखे हैं, तो लोबन स्टूडेंट अहसन मिनकुम आपसे अच्छे। उसामा जजाकल्लाह खैरन, अल्लाह को जजा दे, अच्छा जजा दे उस्ताद सर। अलमुदरिस लअल्लकुम अहजरतुम दफातिर नहवी, लअल्लकुम उम्मीद है कि अहजरतुम आपने लाए होंगे साथ दफातिर नहवी नहव की नोटबुक्स। उकाशा नाम हाँ अहजरना हा, हमने उनको हाजिर किया है, हमने उनको लाया है। अलमुदरिस हा तू हा, लाओ उन्हें यानी उन किताबों को लाओ। हाथू आपने ऊपर पीछे भी पढ़ा, हाथू प्लूरल है, हाथी हाथी। लाओ आप एक लड़का, आप एक मुजक्कर है, आप एक मर्द, लाओ हाथू आप सब मर्द, लाओ हाथी आप एक औरत, लाओ हाथी ना आप सब औरतें लाओ। ठीक है, ये जो है ये इसमें फैल है, इसका यही सेगा आता है अमर का सेगा। उरीदु अन उरियहु अल-मुदीर, मैं चाहता हूँ कि मैं ये आपकी नोटबुक जो है प्रिंसिपल को दिखा दूँ। उरियहा रा मीनस देखना, अरा मीनस दिखाना, अरा यूरी मैं दिखाना चाहता हूँ, मैं दिखाना मैं दिखाऊंगा अल-मुदीर मुदीर को। सयुसर्रु बिहा कसीर, वो इससे बहुत खुश हो जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। युसर्रु एक फेल है जो अगर आपको अपने बारे में कहता है, यानी आप कहते हैं मैं बहुत खुश हुआ, तो आप कहेंगे सुरीरतु यानी मजहूल में आप कहेंगे। ठीक है, अगर आप मारूफ में इस फेल को इस्तेमाल करेंगे तो आपको इसका फाइल यानी वो चीज जिसने आपको खुश किया उसको उसको भी जिक्र करना होगा। मिसाल आप कहेंगे मुझे इस मंजर दिलकश मंजर ने मुझे खुश किया, तो आप कहेंगे सर्रनी हादल मंजर अल खल्लाब, हाजल मंजर उल खल्लाब, इस दिल बहादिनी इस दिल को मोह लेने वाले मंजर ने मुझे खुश किया। ठीक है, सर ये सुर इसी तरह आता है, युसर्रो सुर सुरीर तो उसर्रो उसर्रो युसर्रो भी है, खुश हो गया मैं, युसर्रो भी है वो खुश हो जाएगा कसीरन बहुत। या अमर ए अमर अमर या अमर अस्मीनी मुझे सुनाओ, बैत अल मुतनबी, मुतनबी एक शायर है, मुतनबी का एक शायर, बैतुन की प्लूरल जब आती है बुयूतुन तो इसका मतलब है घर, लेकिन जब इसकी जमा आती है अबियातुन तो इसका माने होता है शेर। मुझे मुतनबी का वो शेर सुना अल्लज़ी ज़करतो हमसी, जो आपने कल बयान किया था। अमर कहता है वमत्तअनीसु लिस्मि शम्सि ऐबुन वलत्तज़कीरु फ़ख्रुन लिल्हिलाली, तअनीस मोनस लिस्मि शम्स यानी चूंकि अरबी में शम्स कलिमा जो है शम्स कहते हैं आफ्ताब को, शम्स तो लेकिन ये मोनस इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इसके बरकस आप देखेंगे हिलाल, हिलाल मीन चांद, चौदहवीं का चांद, ये चांद जो है ये मुजक्कर इस्तेमाल किया जाता है। ये मुतनबी कहता है कि आफ्ताब जो है ये आफ्ताब चमकता हुआ आफ्ताब जो है इसको मोनस में इस्तेमाल करना ये कोई ऐब नहीं है इसमें, और न ही इसमें कोई फकर है कि ये चांद फकर करे कि मैं मुजक्कर इस्तेमाल होता हूं। समझ रहे हैं ना, ये कहता है कि आफ्ताब को इसमें कोई ऐब नहीं कि आफ्ताब को हम आफ्ताब कलिमा यानी कलिमा इस शम्स जो है हम इसको मोनस इस्तेमाल करते हैं, जबकि कलिमा हिलाल जो है हम इसको मुजक्कर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हकीकत में ये देखते हैं आफ्ताब तो एक बहुत बड़ी चीज है जबकि चौदहवीं का चांद तो कुछ नहीं है उसके मुकाबले में। चलिए अलमुदरिस कुल अत्तानीस, अत्तानीस कह दो, वाखरिज लिसानक और अपनी जबान निकाल दो, यजिब इखराज उल्लिसान जबान को निकालना वाजिब है, इन द नुत्क पढ़ते वक्त बिसलासति अहरुफ तीन हरफों को, कब वही असा सा वदाल वदाओ, इन तीन हरफों को पढ़ते वक्त जबान को थोड़ा निकालना पड़ता है। अदुन्नु अन्ननी मुझे लगता है कि मैंने फहमतुकुम मानाहु मैंने आपको इसका माने समझाया है। फहमतुकुम हा के ऊपर तशदीद देखो ये मीम बाबी तफील है,
ये फाहिमा है, फाहिमा मीन्स मैंने समझा, फाहिमा मीन्स उसने समझा, फहमा उसने समझाया, ठीक। उसामा, नाम हाँ, माना हो, इसका माने है इन्नमा शैउ बिहकीकती, हाँ चीज चीज जो है वो अपनी हकीकत के एतबार से है, ला बिस्मे न कि अपने इसम के ना अपने अपने अपने, अपने नाम के हिसाब से, हाँ अपने नाम के एतबार से। तो उसको किसी का आप नाम रखेंगे शेर तो वो शेर थोड़ी हो गया, हाँ किसी का नाम आप रखेंगे, फॉर एग्जाम्पल आप किसी का नाम रखते हैं हिलाल, अच्छा तो वो थोड़ी हिलाल हो गया। आप किसी का नाम रखते हैं आफ्ताब तो थोड़ी आफ्ताब है, हकीकत तो वही है ना, जो हकीकत में वो है वो वही है। आपने कई लोगों को देखा होगा जिसका नाम है फॉर एग्जाम्पल गजनफर, या किसी का नाम है फॉर एग्जाम्पल असद, किसी का नाम है इसी तरह से, और भी नाम है लोगों ने रखे हैं जो बड़े बड़े जो है शहबाज नाम रखते हैं, लेकिन फिर वो देखते हैं वो बहुत सारे बुजदिल और बुजदिल और निकम्मे होते हैं। तो इसका मतलब थोड़ी कुछ प्रॉब्लम है, नाम में कुछ नहीं रखा है, असल चीज हकीकत है। हकीकत में आप जो कुछ है वही है, कोई भी चीज, आप ही नहीं कोई भी चीज, जो उसकी हकीकत है वही वही है, उसी के एतबार से उसको देखा जाना चाहिए, वही उसकी असल कीमत है, न कि उसका नाम, ठीक है। अली, या उस्ता सर, अर्जू अंतस महली, आई होप, मुझे उम्मीद है कि आप अलो करेंगे मुझे बेजहाब जाने के इला गुरुपति अपने कमरे, फइन्ना बी सुदाउन शदीदन, मुझे बहुत सर दर्द है, शदीद कसम का सर दर्द, सुदाउन मीन्स सर दर्द, मुझे शदीद कसम का सर दर्द है। ये सुदाउन जो है ये फुआलुन के वजन पर है, कई बीमारियों के नाम इस वजन पर आते हैं, सुदाउन सर दर्द, जुकामुन कोल्ड, सुआलुन खांसी कफ, इसी तरह से और भी नाम आते हैं। अलमुदर्स इजहब, चले जाओ, शफाक अल्लाह, अल्लाह आपको शफा दे। इब्राहिम, माँ भी ही सुदाउन है उस्ताद, सर इसको कोई सर दर्द वर्द नहीं है, माँ भी ही सुदाउन, इसको सर दर्द नहीं है या उस्ताद सर, इन्नमा यक्ज़िब, वो तो बस झूठ बोल रहा है। अलमुदर्रिस, वो मैं अदराक अन्नहु यक्ज़िब, तुम्हें किसने बताया कि ये झूठ बोल रहा है, तुम्हें कैसे पता चला कि ये झूठ बोल रहा है, नहीं वो मैं अदराक। अब देखो इसी तरह आप कुरान में देखेंगे, कुरान में यही वर्ड कुरान में बहुत जगह इस्तेमाल हुआ है, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, हैं अलकारियतु मलकारियतु वमा अदराक मलकारिया, तुम्हें क्या पता है कि कारिया क्या है, तुम्हें क्या पता है लैलतुल क़द्र क्या है, वमा अदराक मल हक्का, तुम्हें क्या पता है हक्का क्या है, वगैरह वगैरह। तो यहाँ मुराद है आपको, व्हाट डिड इन्फॉर्म यू, तुम्हें किसने बताया कि झूठ बोल रहा है, तुम्हें क्या पता है ये झूठ बोल रहा है, तुम्हें कैसे पता है ये झूठ बोल रहा है। इब्राहिम, अज़न्नु, मुझे लगता है, मैं गुमान करता हूँ। अल-मुदर्रिस, इय्याका वज़न्ना या इब्राहिम, इब्राहिम गुमानबाजी से बचो, इय्याका, इय्याका भी इसमें फ़ाइल है, इस्तेमाल होता है किसी को जब आप कहते हैं दूर हो जाओ, इससे दूर रहो, ठीक है, ये वो इय्याका नहीं है जो आप सूरह फातिहा में पढ़ते हैं, वो इय्याका अलग है, ये इय्याका, इय्याका वज़न्ना, हाँ आप किसको कहते हैं इय्याका, इय्याका, इय्याका वज़न्ना, दूर हो जा, दूर हो जा, वज़न्ना और गुमान बाई से, अकद कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा, इय्याकुम वज़न्ना, आप दूर रहो गुमानबाजी से, इन्ना ज़न्ना, क्योंकि गुमानबाजी जो है अक्ज़बुल हदीस, सबसे झूठी बात है, सबसे झूठी बात यह है कि आप कहेंगे गुमान किसी के बारे में, गुमान करेंगे अरे वो ऐसा करता है, अरे वो ऐसा करेगा, ऐसे ऐसा, ये गुमानबाजी जो है ये बहुत गलत बात है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अक्ज़बुल हदीस है, वकाल अज़्ज़ वजल, और अल्लाह ने फरमाया है कुरान पाक में, इन्ना बअददनी इस्मन, कुछ गुमानबाजी तो गुनाह है, असल में ये थोड़ा इसने लिखा है, इसने इसको थोड़ी और भी इसमें कुछ ऐड करना चाहिए था, इसको लिखना था, अल्लाह ताला ने फरमाया वजतनिबू कसीरन मिन अज़्ज़न्न, ज्यादा गुमानबाज़ी करने से बचो, इन बअज़ अज़्ज़न्न इस्मुन, क्योंकि कुछ गुमान तो सिर्फ गुनाह है। आप किसी को देखते हैं कि बंदा जो है वो क्या नाम है
कोई काम कर रहा है या किसी रास्ते पर बैठा है या कोई औरत है जो रास्ते पर है या किसी के साथ बात कर रहे हैं, तो हम गुमान करने लगते हैं कि भाई देखो गलत कर रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं। तो पहले तो वेरीफाई होना चाहिए ना, गुमानबाजी ज्यादा मत करो, इससे तो सोसाइटी का शिराजा ही खराब हो सकता है, आप हर एक के बारे में बदजुन हो सकते हैं। इसलिए इस चीज से बचना चाहिए, बहुत ही एक मोहलिक सिर्फ रूहानी बीमारी नहीं बल्कि एक सोशल बीमारी भी है। जब लोग एक दूसरे के बारे में बदगुमानी के शिकार हो जाते हैं तो सोसाइटी का शिराजा जो है वो थर थर हो जाता है, बिखर जाता है। इसलिए आपको भी इन इन इस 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 बीमारी से बचने की कोशिश करनी चाहिए। यहीं पे हमारे आज के लेक्चर का जो है इख्तिताम हो रहा है। इंशाल्लाह ताला कल हम इसकी तमरीनात जो है शुरू करेंगे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।